हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। ये यूनाइटेड अरब इमिरेट्स अबू धाबी का एक छोटा सा वो है, लीवा। यहाँ पे डिज़र्ट सफारी होती है, स्पेशली न्यू ईयर्स वाले दिन। हाँ, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ की कार्स। मतलब क्या क्या ही बोलूँ मैं। हाँ, जो कार के शौकीन हैं, एसयूवी के, जो कार्स लवर्स हैं स्पेशली, मुझे लगता है इससे अच्छा साउंड्स मतलब इससे जो इन कार्स का साउंड्स है, इससे अच्छी म्यूज़िक तो नहीं होगी उनके लिए। हाँ भाई साहब, क्या ही साउंड्स आ रहा था। मतलब बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था ये ड्रिफ्टिंग का। ये जितनी कारें हैं इनमें अलग से टर्बो लगा हुआ है। अगर ये अलग से टर्बो नहीं लगाएंगे, इसके हार्स पावर और इसके इंजन को पावर्स नहीं देंगे, तो ये पूरा मतलब लास्ट ये जो ऊपर दिख रहा है डेस्टिनेशन उनका, वहाँ तक नहीं पहुँच सकते। बहुत ही मज़ेदार और